Oh no! One hour later. अरे गाइस 2000 प्लस साउंड इफेक्ट देने वाला, 2000 प्लस साउंड इफेक्ट और फ्री और नो कॉपीराइट। कॉपीराइट नहीं आएगा, आप यूज करेंगे तो नो कॉपीराइट आएगा, कॉपीराइट नहीं आएगा यूज करने के बाद भी। और आपको साउंड इफेक्ट लगाने पर बहुत अच्छी एंगेजमेंट मिलती है वीडियो पे। साउंड इफेक्ट लगाने से एंगेजमेंट बढ़ती है और वीडियो का ऑडियंस ज्यादा बढ़ता है। और ये सभी यूट्यूबर साउंड इफेक्ट लगाते हैं, पॉप फूज टॉप साउंड इफेक्ट है। लेटर आप टेक्स्ट लिखते हुए समय लेटर लगा सकते हैं, पॉप लगा सकते हैं, फूज लगा सकते हैं, साउंड इफेक्ट बहुत सारे सभी यूट्यूबर वीडियो वायरल होने का राज यही है, साउंड इफेक्ट लगाना। आपको नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करने बताना। आपको क्रोम ब्राउजर में वाईटी स्टूडियो ओपन करना है, वाईटी स्टूडियो ओपन कराओ। और आपको क्रोम ब्राउजर वाईटी स्टूडियो में नहीं ओपन हो रहा है, वाईटी स्टूडियो क्रोम ब्राउजर में बार बार वाईटी स्टूडियो में ओपन हो रहा है ऐप में, तो आपको मैंने वीडियो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो की लिंक दी है, जाकर इस वीडियो को देखो। अब ये देखो मेरा क्रोम ब्राउजर में वाईटी स्टूडियो ओपन हो रहा है, हो गया। ये देखो आपको जूम करना है थोड़ा सा आपको बड़ा दिखने के लिए। और इधर आपको ये आइकॉन दिखेगा म्यूजिक का, ये सबसे नीचे आइकॉन दिखेगा, इस आइकॉन पे क्लिक करो। मैंने क्लिक किया, थोड़ा सा नेट स्लो है। इधर से आपको डाउनलोड किया तो आपको कॉपीराइट नहीं आएगा, खुद यूट्यूब ने दिया है ये साउंड इफेक्ट, खुद यूट्यूब ने, इसके कारण कॉपीराइट नहीं आएगा। और इधर आपको दिखेगा साउंड इफेक्ट, ये देख लो। इधर म्यूजिक भी डाउनलोड कर सकते हैं, नो कॉपीराइट म्यूजिक है। डाउनलोड कैसे करना है और लगाने कैसे वीडियो पे मैंने उसकी भी वीडियो बनाई, जाकर उस वीडियो को देखो, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे। इधर आपको साउंड इफेक्ट क्लिक करना है और इधर सर्च भी कर सकते हो। और इधर फनी साउंड इफेक्ट कॉमेडी सर्च कर सकते हो इधर, और इधर आएगा भी, ये देख सकते हो, इधर सर्च कर सकते हो। इधर मैं सर्च करूंगा कॉमेडी और आएगा। इधर मैं सर्च करता हूँ पॉप साउंड, ये सभी यूट्यूबर पॉप साउंड यूज करते हैं, इस कारण मैं सर्च करता हूँ। ये देख सकते हो 2 सेकंड का वीडियो है, सॉरी सेकंड का साउंड इफेक्ट है। मैं इधर आपको इसका आवाज सुनाता हूँ, बड़ा कर आवाज सुनो। ये देखो ये सभी यूट्यूबर यूज करते हैं, नीचे वाला भी है। ये देखो थोड़ा सा धीरे धीरे आवाज है इसका, आज इसका आवाज बढ़ा सकते हैं आप, एडिटिंग कौन सा ऐप में एडिटिंग करते हो उस ऐप में बढ़ा सकते हैं। और इधर से आप साउंड इफेक्ट कौन सा भी सर्च कर सकते हो, फनी साउंड इफेक्ट, कुछ बहुत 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 साउंड इफेक्ट, मेरे नाम याद नहीं आ रहे, जैसा चाहिए वैसे साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हो। और ये इधर से कॉपीराइट नहीं आएगा डाउनलोड करने के बाद। दूसरे वेबसाइट से डाउनलोड किया तो आपको कॉपीराइट आ सकता है, इधर से डाउनलोड किया तो नहीं कॉपीराइट नहीं आएगा। और इधर साउंड इफेक्ट बहुत अच्छे होते हैं, और सर्च करके आपको डाउनलोड करना है। इधर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इधर ग्रीन का सॉरी ब्लू कलर का ऑप्शन है, इधर डाउनलोड करके आपके जिस ऐप से एडिटिंग करते हो उस ऐप में आएगा। चलो वीडियो खत्म करते हैं, और वीडियो कैसा लगा, नेक्स्ट वीडियो कौन सा टॉपिक पे चाहिए मेरे को कमेंट करके बताओ। चलो बाय।